अरे यार, सुबह होते ही छींके फिर शुरू हो गई। नाक में खुजली हो रही है, आंखों से पानी निकल रहा है और नाक बह भी रही है। अगर ये सिम्टम्स रोज सुबह होते हैं तो ये सर्दी नहीं, एलर्जिक राइनाइटिस हो सकता है। ओह, तो ये एलर्जी अब समझ में आया। डस्ट, पोलन या परफ्यूम से नोज लाइनिंग इन्फ्लेम्ड हो जाती है और हिस्टामिन रिलीज होता है। इसी वजह से ये कंडीशन होती है। इसी वजह से छींक, खुजली और आंखों से पानी तीनों साथ होते हैं। रूम साफ रखें, डस्ट ट्रिगर अवॉइड करें, स्टीम लें और जरूरत हो तो डॉक्टर की सलाह लें।